राम राम भाई सारियाने। यह है 75 हार्ड का तीसरा दिन। सुबह उठ के हमने किया सूर्य नमस्कार। सूर्य नमस्कार करने के बाद हमने मारी दंड मारने के बाद हमने किया शेक हैंड के बाद हमने की हाई फाई करके हमने की अपनी फिर पेट पूजा। और पेट पूजा करने के बाद हम निकल गए मैदान की तरफ। वहाँ पर हमने मारी रनिंग मारते मारते हम गायब हो गए और मालिक के हाथ ही नहीं आए। फिर उसके बाद हमें जैसे तैसे पकड़ के लाया गया घर आके हम पे ज़बरदस्ती करवाई गई एक्सरसाइज। फिर हमने उल्टे करके हो गए अपनी मारी एक्सरसाइज कर करके हम गए थक और हम यहाँ पर गए सो। और सोने के बाद ये रही हमारी आज की मस्त सी सेल्फी। तो बोलो भाई जय श्री राम।